अरे बाप रे दोस्तों, ये चोर यहाँ गिर जाता है। तभी भिखारी कंबल में लगे नोट को देख लेता है। फिर ये चोर भिखारी से बोलता है, दो लोग मेरे पीछे आ रहे हैं, अगर तुम मुझे उनसे बचा दोगे तो मैं तुम्हें इसमें से आधा हिस्सा तुम्हें दे दूंगा, और जाकर छिप जाता है। तभी वो दोनों आदमी उसे पूछते हैं, तुमने किसी आदमी को भागते हुए देखा है? तभी भिखारी बोलता है, हाँ, और उनको भेज देता है और सारा पैसा उसमें से निकाल लेता है। तभी चोर आता है और अपना सामान लेकर भाग जाता है, और यहाँ आकर देखता है तभी उसमें पैसा नहीं होता है। ये देखकर चोर भिखारी को देखने के लिए जाता है, और इधर भिखारी होटल में खाना खाने के लिए जाता है। तभी चोर जाकर उसके गुल्लक को फोन कर सारा पैसा निकाल लेता है और दूसरा गुल्लक रखकर चला जाता है। तभी खाना खाने के बाद जब मालिक पैसा मांगता है, तभी इसके साथ जो होता है वो देखने से पहले भगवान गणेश का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। भिखारी गुल्लक तोड़ता है लेकिन उसमें पैसा नहीं होता है। तभी दुकान वाला उसे मारने लगता है।